हेलो दोस्तों। मेरा CB300 आर का बैक सीट में थोड़ा नॉकिंग का इशू आ गया है। इसको होंडा शोरूम से जाके दिखाया, वो बोल रहा है कि ये नॉर्मल प्रॉब्लम है, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। आ, सॉल्यूशन तो हर चीज का होता है। इसका नॉकिंग का इशू इसीलिए हो रहा है क्योंकि इसका जो सीट का अंदर चार रबर का रबर का बॉल रहता है। और रबर का बॉल जब पिलियन बैठने से ये दिक्कत होता है। जब चार पीस रबर का पार्ट्स रहता है, वो पार्ट्स जब छोटा हो जाता है पिलियन बैठने से, फिर यह दिक्कत आना चालू हो जाता है, इसलिए ये प्रॉब्लम होता है। वो रबर पैड को होंडा बिगोइंग शोरूम से मंगा के लगा के फिर ठीक कर सकते हैं, या फिर उसका रबर का अंदर से थोड़ा कोई भी धागा या रबर स्ट्रैप लेके। मैं रबर स्ट्रैप का यूज नहीं किया क्योंकि जो मिठाई वाला रबर स्ट्रैप है वो खराब हो जाता है, इसलिए मैं धागे का यूज किया। धागे का यूज किया। वो धागा को लेके दो चार राउंड अगर इसको घुमा देगा तो वो थोड़ा ऊपर निकल के आ जाता है। या फिर अगर लगाएगा तो वो सही हो जाता है। इसी वजह से उसका प्रॉब्लम होता है। अ, चार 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 राउंड लगा देगा तो ठीक हो जाएगा। अभी मैं लगा दिया, मेरा वो नॉकिंग का साउंड नहीं आ रहा है फिर। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को।